फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं टेक क्लापी 11.5 केजी वॉशरूम। वही देख लीजिए, ये देख लीजिए, इसका लोगो तो होगा बहुत ही मजेदार है। आपको बिल्ड क्वालिटी बहुत ही हैवी दे रखी है। जितनी ज्यादा इसकी कैपेसिटी होने वाली है, उतनी आपको डिस्टेंस मिलने वाला है इसके अंदर। ये आप देखिए, काफी काफी बिग साइज का आपको कंसीडर होने वाला है। 11.5 केजी की वॉशिंग मशीन होने वाली है। कैबिनेट बहुत ही हैवी दे रखी है। और बात करें इसकी एमआरपी की, तो उसका एमआरपी होने वाला है 15,490 रुपए, और आपको हमारे पास से मिलने वाले केवल 11,990 रुपए, 5 साल वारंटी के साथ।